लेट्स सपोज तुम लोगों ने एक डार्क सिनेमैटिक वीडियो बनाई है विच काइंड ऑफ लुक लाइक दिस। बस कर दी ना पूरी वीडियो की वाइब डिस्ट्रॉय। अच्छा अगर यही वीडियो कुछ ऐसी हो तो देखो ये बात तो तुम लोगों को हर फिल्म मेकर ही बोलेगा कि तुम लोगों को एक अच्छी वीडियो बनाने के लिए बहुत अच्छे विजुअल्स चाहिए, बट जो इन विजुअल्स को इन्हेंस करते हैं बिलीव मी दे आर साउंड इफेक्ट्स। देखो ये साउंड इफेक्ट तुम्हारी सिनेमैटिक वीडियो में जान डाल देगी और तुम्हारी वीडियो को मोर रियलिस्टिक फील कराएगी व्यूअर को। बट द क्वेश्चन इज दिस, ये सारे साउंड इफेक्ट मिलेंगे कैसे? देखो वैसे तो काफ़ी वेबसाइट हैं जो तुम्हें वाइड रेंज ऑफ क्वालिटी ऑडियो इफेक्ट्स दे देगी, जैसे कि एपिडेमिक साउंड्स, आर्टलिस्ट एंड मैनी मोर, बट इन सब के आगे कुछ टेक्निकल इश्यूज की वजह से वी कैन नॉट एक्सेस दैट। फिर बात ये भी है कि हम लोगों को फ्री की चीज़ काम में नहीं लगती। वेट एक्चुअली इसका भी सोल्यूशन है मेरे पास हैं दो ऐसी वेबसाइट जो तुम लोगों के काम आ जाएंगी। फर्स्ट mixkit.com, यहाँ से तुम लोग काफ़ी साउंड इफेक्ट्स उठा सकते हो जो नॉन कॉपीराइट, और तुम लोगों को यहाँ पे एट्रीब्यूशन भी देने की ज़रूरत नहीं है। नंबर 2 पिक्साबे, तुम्हारे काम की वेबसाइट है। यहाँ पे तुम लोगों को काफ़ी साउंड इफेक्ट्स फ्री में मिल जाएंगे, बट कंपनी के वादों पे भरोसा मत करो क्योंकि ये किसी के भी नहीं होते। तो डाउनलोड करते हुए तुम लोगों को जो लिंक मिलेगा उसको अपने डिस्क्रिप्शन में अटैच कर देना, दैट्स ऑल। और अगर फिर भी तुम लोगों को साउंड इफ़ेक्ट्स नहीं मिलते तुम्हारे मतलब के, तो मैं ये करता हूँ कि यूट्यूब पे सीधा सर्च कर लेता हूँ एंड नॉन कॉपीराइट जो साउंड इफ़ेक्ट आएगा बस चेक कर लेना कि डिस्क्रिप्शन के लिए तो कुछ नहीं मांग रहा, एंड दैट्स ऑल। तुम लोगों को तुम्हारे अपने मतलब के साउंड इफ़ेक्ट्स मिल जाएंगे। वाला तुम लोगों की वीडियो अब रेडी है, अब लगाओ जितने मर्जी साउंड इफ़ेक्ट्स, बनाओ अपने मतलब की वीडियो और लोगों को बना दो, चौंका दो, और व्यूवर्स बन जाएंगे तुम्हारे, चौंक जाएंगे। बट ऑलवेज रिमेंबर, खाने में नमक हस्बे जायका ही अच्छा लगता है।